बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, के एच कंप्यूटर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज ये एक लैपटॉप है मेरे पास HP का, और ये इसका मॉडल नंबर है। ये इसका मॉडल नंबर है। और इस लैपटॉप के अंदर इशू हमारा फ़ैन का है। फ़ैन जो है वो आवाज़ करता है, साउंड बहुत ज़्यादा है उसकी। ये इसका जो फ़ैन है ये अंदर से आर्मीचर के अंदर से ड्राई है, और जिसकी वजह से फ़ैन जो है साउंड करता है बहुत ज़्यादा। और हम इसी फ़ैन को जो है वो ठीक करेंगे और इसी को वर्किंग में लेके आएंगे। तरीक़ाकार मैं आपको समझा दूंगा, तरीक़ाकार इसका कैसे है और किस तरीके से आपने इसको वर्किंग में लेके आना है और इसकी नॉइज़ को ख़त्म करना है। दोस्तों ये लैपटॉप है, हमने इसको इस लैपटॉप को मैं खोल लेता हूँ। लैपटॉप को मैंने पहले से ही खोला हुआ है। ये आपको मैं इसको दोस्तों ये इसका जो है फ़ैन का पोर्शन है, ये इसके अंदर जो फ़ैन लगा हुआ है इसको हमने खोल लेना है। और खोल के आपको तरीक़ाकार बताना है कि इसको कैसे ओके करना है। हम इसको फ़ैन को, ये इसके 3 नट लगे हुए हैं ये कॉर्नर पे, ये इसको हमने निकाल लेना है आसानी से। ये चेक आप रिमूव करेंगे और करना सिर्फ आपने इतना है इसमें कि एक आपने ये सिरिंज लेनी है। सिरिंज को लेकर इसके अंदर आपने ऑयल को आपने भर लेना है। ऑयल को भरेंगे तो आपने इसकी साइड पे, अंदर वाली साइड पे इसको आपने इंजेक्ट करना है और थोड़ा सा इसको यहाँ से इसको आपने थोड़ा सा प्रेस करना है ताकि इसके जो फिन है वो टूटे ना। ये अंदर गैप के अंदर आपने इस ऑयल इसके अंदर जाना चाहिए और थोड़ा सा आपने हाथ से इसको घुमाना है। हाथ से घुमा के जब तक आपके हाथ के अंदर इसकी नॉइज़ ख़त्म ना हो, जो इसकी थरथराहट है वो ख़त्म ना हो, आपने इसको फिट नहीं करना। जब इसके अंदर पिन के अंदर ऑयल चला जाएगा तो आपका जो लैपटॉप है, जो फ़ैन है वो भी इजीली वर्किंग करेगा और इसके अंदर जो नॉइज़ का इशू है वो ख़त्म हो जाएगा। इसकी मदद से आपने फ़ैन को पीछे की तरफ धकेलना है और पीछे करना है, और जो ऑयल है वो इसके अंदर पिन के अंदर चला जाएगा। आर्मेचर के अंदर वाली साइड जो है वो पिन के अंदर चला जाएगा, तो इसका नॉइस जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और फ़ैन आपका बिल्कुल स्मूथली वर्किंग करेगा और किसी किस्म का भी शोर आपको सुनाई नहीं देगा और फ़ैन बिल्कुल परफेक्ट जो है वो ऑयल को इंजेक्ट कर लिया है और गैप दे के इसको पीछे की तरफ थोड़ा सा करके, तो अब ये फ़ैन हमारा बिल्कुल 100% स्मूथ हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि किसी किस्म का भी इसके अंदर थरथराहट या किसी किस्म की आवाज़ नहीं है। अब हम इसको फ़िट करेंगे, फ़िट करके आपको चेक करवाएंगे कि ये फ़ैन बिल्कुल ओके हो चुका है। ये दोस्तों बिल्कुल जो है फ़ैन स्मूथ हो चुका है और इसके अंदर किसी किस्म का भी शोर नहीं है। मैं माइक इसके करीब लेके जाता हूँ तो आपको किसी किस्म का भी, ये बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। दोस्तों अभी किसी किस्म का भी इसके अंदर इशू नहीं है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये तरीक़ाकार और ट्रिक आपको पसंद आई होगी।